दोस्तों ये गाड़ी हमारे कानपुर की है DCM और ये ट्रक जो है इंदौर साइड का है। और दोस्तों बात ये है कि ये अपना इंदौर से लेके शिवपुरी वाले रोड पर दोस्तों ये घटना हो गई है। वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। कानपुर की घटना है, पता नहीं कैसे क्या हुआ है, ड्राइवर लापरवाही रही, क्या हुआ है पता नहीं, धोखा हो गया बेचारे ड्राइवर से, अपने कानपुर के ड्राइवर से धोखा हो गया मेरे भाई। अचानक से गाड़ी आगे रोड पर खड़ी थी, उसकी वजह से धोखा हुआ है। ड्राइवर ने जानबूझकर कुछ भी नहीं किया। इस गाड़ी का टायर फटा हुआ था, ये जो ट्रक है 14 चक्का, उसी वजह से हमको लगता है कुछ हो गया घटना। बात बाकी ड्राइवर लोग सेफ हैं, अभी सुरक्षित हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन हमारा यही कहना है कि हमेशा सावधानी से चलें भैया, सावधानी से चलें, बार बार यही कहना है।